25 करोड़ आवाम से, प्यारे मुसलमानों से आज मैं यही अपील करता हूँ, अगर आप लोग मेरे बच्चे के लिए कुछ नहीं कर सकते ना, तो इतना सा कर दें। आप लोगों को प्यारे मोहम्मद का वास्ता है कि मेरे अहमद बिलाल की वीडियो को शेयर कर दें। पता है आप लोगों के शेयर करने से मेरे बच्चे की आने वाली जिंदगी थोड़ी संवर सकती है। 11 सालों से ये बच्चा बैठ नहीं पाया, न बोल पाया, न चल पाया, और इसके हाथों में इतनी जान नहीं है कि बेचारा इशारा करके बता सके कि मुझे भूख लगी है, या मुझे प्यास लगी है, या मुझे यहाँ दर्द है या तकलीफ है। तो खुदा का वास्ता है, आप लोगों को मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरे बच्चे के लिए दुआ करें और वीडियो को शेयर करें कि अल्लाह पाक कोई रास्ता बना दे, कोई ना कोई वसीला बना दे।